दोस्तों अगर आप पहले वाला वही घिसा पीटा रिंगटोन का थीम देख देख के बोर हो चुके हो और अगर आप अपने पसंद का वीडियो रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ऐसे तो काफ़ी सारे ऐप प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा जिसकी मदद से आप वीडियो रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उन ऐप में क्या होता है, या तो उन ऐप में जो पहले से वीडियो रिंगटोन होता है उसको ही आपको लगाना पड़ता है, या फिर जो भी वीडियो रिंगटोन आप लगाना चाहते हो वो आप फुल स्क्रीन में नहीं लगा पाते हो। और मान लो आपको अगर वो वीडियो रिंगटोन पसंद नहीं आता है, आप अपने पसंद का वीडियो रिंगटोन सेट करना चाहते हैं, तो आप अपने पसंद का फुल स्क्रीन वीडियो रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं उसी के बारे में मैं अभी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आपका प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और सर्च बार में टाइप करना है फुल स्क्रीन लव वीडियो रिंगटोन फॉर इनकमिंग कॉल्स, और ये लिख के आपको सर्च कर लेना है और फिर ये ऐप आपको डायरेक्ट यहाँ पे मिल जाएगा। आप इस ऐप का रेटिंग देख सकते हैं, 4.3 का इसका रेटिंग है और 1 मिलियन प्लस डाउनलोड्स भी है। तो आपको सिंपली इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। और दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी मैं इस ऐप का लिंक दे दूँगा, आप चाहे तो वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड हो जाने के बाद आप इसे ओपन कीजिए। ओपन पे क्लिक करने के बाद ये थोड़ा लोडिंग में टाइम लेगा, फिर ये ऐप पूरी तरह से ओपन हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ पर काफ़ी सारा ऑप्शन देख पाएंगे। तो अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो ये ऐप परमिशन वगैरह मांगेगा, तो आप सारे परमिशंस को अलाउ कर दीजिए। फिर आप यहाँ पे बहुत सारा वीडियो रिंगटोन देख पाएंगे। अगर आप इनमें से किसी वीडियो को अपने रिंगटोन में सेट करना चाहते हैं तो आप उस वीडियो के इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए। फिर जब डाउनलोड हो जाता है तब अगर आप इस सेट एज रिंगटोन पर क्लिक करोगे तो आपका ये वीडियो रिंगटोन आपके मोबाइल पे सेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके पहले आपको और भी कुछ परमिशंस दे देने हैं। अभी ऊपर में जो ऑफ लिखा हुआ दिख रहा है उस पर एक बार क्लिक कीजिए और यहाँ से सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस वाले ऐप को सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। थर्ड वाले ऑप्शन को कुछ भी नहीं करना है, फोर्थ वाले ऑप्शन को आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद दोस्तों अगर आप अपने पसंद का कोई वीडियो रिंगटोन लगाना चाहते हैं और वो वीडियो अगर आपके गैलरी में पहले से सेव है तो आप इस चूज वीडियो पर क्लिक कीजिए। फिर आप इस गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। फिर आप जिस भी वीडियो को अपने वीडियो रिंगटोन में सेट करना चाहते हैं उसे यहाँ से चूज़ कर लीजिए। फिर इस कंटिन्यू विदाउट क्रॉप वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस सेट एज रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। तो आपका ये वीडियो रिंगटोन एक्टिवेट हो जाएगा और ये आप इस प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यूट्यूब पे वीडियो देखते वक्त अगर आपको कोई सॉन्ग बहुत ही पसंद आ जाते हैं तो आप उसे भी वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं। और दोस्तों एक प्रॉब्लम बहुत से लोगों को होता है कि मान लो आप अगर यूट्यूब से कोई वीडियो डाउनलोड करते हो वीडियो रिंगटोन लगाने के लिए, लेकिन उस वीडियो का जो ऑडियो वाला पार्ट है उसको आप हटाना चाहते हो और ऑडियो वाले पार्ट के जगह पर आप आपके पसंद का कोई रिंगटोन ऐड करके वीडियो रिंगटोन पे लगाना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हैं। दोस्तों आप लोगों के मोबाइल में काइनमास्टर ऐप तो जरूर होगा, लगभग हर किसी के मोबाइल पर ये ऐप होता ही है। फिर भी चलो मान लो आपके मोबाइल में काइनमास्टर नहीं है तो कोई ना कोई वीडियो एडिटिंग ऐप तो जरूर होगा, तो आप उसके थ्रू भी आपके वीडियो का ऑडियो क्लिप रिमूव करके कोई रिंगटोन का क्लिप ऐड कर सकते हैं। तो मैं काइनमास्टर के थ्रू आपको ये दिखा देता हूँ। तो काइनमास्टर ओपन करने के बाद आप इस क्रिएट न्यू पर क्लिक कीजिए। फिर आप 9:16 रेशियो को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। फिर आप उस वीडियो को यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए जिसका ऑडियो क्लिप आप हटाना चाहते हो। तो ऑडियो क्लिप को हटाने के लिए आप इस वीडियो के ऊपर एक बार टैप कीजिए। फिर यहाँ से जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे आपको एक्सट्रैक्ट ऑडियो का एक ऑप्शन मिलेगा, तो उस पर आपको एक बार क्लिक करना है। फिर उस ऑडियो को एक बार टैप करके इस डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी आप दूसरा जो भी रिंगटोन या ऑडियो क्लिप लगाना चाहते हो उसे इस ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जिस भी फोल्डर में आपका वो ऑडियो है यहाँ से फाइंड आउट करके उस पर क्लिक कीजिए और फिर इस प्लस वाले आइकन पर एक बार क्लिक कीजिए। फिर अगर वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाता है ऑडियो क्लिप के हिसाब से तो आप फिर से वीडियो पर क्लिक करके उस वीडियो के स्पीड को थोड़ा इंक्रीज करके ऑडियो क्लिप जितना कर सकते हो। फिर आप यहाँ से इस वीडियो को सेव करके वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो रिंगटोन में जो कॉल बटन आता है उसे अगर आप चेंज करना चाहते हो तो आप इस सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। फिर आप इस कॉल बटन पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको जो भी कॉल बटन पसंद आता है उसे आप रख सकते हैं। इसके अलावा इनकमिंग कॉल आने पर आपके मोबाइल का जो फ्लैश लाइट जलता है उसे भी आप यहाँ से ऑफ कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।